शुरू करता हूँ कि जुबैर भाई, जो बहुत अजीज थे आज वो मुझ पे भड़के हुए क्यों हैं। जो बहुत अजीज थे आज वो मुझ पे भड़के हुए क्यों हैं। मिजाज तुम्हारे कुछ बदले हुए क्यों हैं। और मेरे सवालात पे शर्मिंदा ना हो जाना, बस ये बताओ तुम्हारे बाल बिखरे हुए क्यों हैं। बहुत शुक्रिया। और जुबैर भाई एक नज़्म लिखने की कोशिश करिए। ख्वाब ख्वाब में क्या क्या लिखा जाता है, तो उसके ऊपर एक नज़्म लिखिए कि रात एक ख्वाब देखा, कोई शख्स बेहिसाब देखा। रात एक ख्वाब देखा, कोई शख्स बेहिसाब देखा। आया था कोई मिलने मुझसे और उसके हाथों में गुलाब देखा। रात में उलझन सता रही थी, महबूब पास बुला रही थी। कट गई रात सारी इसी उलझन में कि आखिर क्यों वो याद आ रही थी। सो महबूब की याद में एक नज़्म लिखी, नज़्म में उसका लहजा लिखा, उसका मासूम चेहरा लिखा, उसके गुलाबी गाल लिखे, रेशमी उसके बाल लिखे, तीखी उसकी बातें लिखी, झील सी उसकी आंखें लिखी, चांद सा उसका रूप लिखा, रेशमी उसका सूट लिखा, नाम उसका नरम उसके मिजाज लिखे, होठ उसके गुलाब लिखे, नाम उसका सनम लिखा, सावला उसका रंग लिखा। और लहराती डाली लिखी, जब कानों में उसके बाली लिखी, सब उसके जज्बात लिखे, मेहंदी वाले हाथ लिखे, उसकी सब अच्छाई लिखी, नाजुक सी उसकी कलाई लिखी। और नज़्म तो बस यही एक लिखी जिसमें उसकी पाजेब लिखी, सफ़ेद उसकी चूड़ी लिखी, लेकिन तब भी मोहब्बत की दास्तां अधूरी लिखी। और वो शख्स लाजवाब था, नरम उसका मिजाज था, ये तो टूटना ही था जुबैर, बस एक ख्वाब था। जुबैर भाई एक नज़्म और है। नज़्म का ये है, लड़का लड़की कैसे मिलते हैं, कहाँ से शुरुआत होती है, मुलाकातें होती हैं, वादे होती हैं, फिर मसला ये होता है ज़ात अलग है। पहले मुझे देख मुस्कुरा कर गई थी, यानी कि मेरे दिल को चुरा कर गई थी। फिर तुमने खिड़की से इशारा किया था, मेरे मासूम दिल को आवारा किया था। फिर धीरे से वादों की बरसात होने लगी थी, हमारी रोज़ तुमसे बात होने लगी थी। फिर कुछ भी कह नहीं पाए थे हम, तुमसे बात किए बिना रह नहीं पाए थे हम। मुझसे मुलाकात के लिए मर भी रही थी, कोई देख ना ले इसलिए डर भी रही थी। फिर हमारे कानों में ऐसा शोर भी आया, तब बेइंतहा मुलाकातों का दौर भी आया था। रातों में उठकर मुझको जगाया करती थी, जुबैर मुझसे शादी कर लो इस बात के लिए मनाया करती थी। रातों में उठकर मुझको जगाया करती थी, जुबैर मुझसे शादी कर लो इस बात के लिए मनाया करती थी। और कितनी मोहब्बत थी इस बात को भी नहीं जाने, कैसे बताऊं जाना मेरे घर वाले नहीं माने। दरअसल हमारा मिलना हमारी हर बात अलग थी, कैसे समझाऊं जाना हमारी ज़ात अलग थी। कैसे समझाऊं जाना हमारी ज़ात अलग थी। अपनी इन आँखों की नमी नहीं भूला जाना, मैं आज भी तेरी गली नहीं भूला। किसी फूल में फंसी वो तितली देखता हूँ, देख तेरे ना होने पे भी तेरी खिड़की देखता हूँ। जुबैर भाई हुआ है कभी, मतलब मेरे साथ हुआ, देख रहा हूँ कि घर पे ताला लगा हुआ है और पागलपना देखो फिर भी खिड़की पर नजर जा रही है। इससे क्या कहोगे कि किसी फूल में फंसी वो तितली देखता हूँ, देख तेरे ना होने पे भी तेरी खिड़की देखता हूँ। मेरी बातें वो सबको बताया करती थी, मुझको देख धीमे से मुस्कुराया करती थी। उसके दिए हुए कुछ तोहफे गाड़ी में रखे हैं, बाकी जो बचे वो अलमारी में रखे हैं। जिस रुख तुमने चाही उस रुख हवा कर दी, देख अब तो तेरे लिए ज़िंदगी तबाह कर दी। कोई और आए ज़िंदगी में मौका नहीं दिया, दोस्त मोहब्बत सच्ची करी कभी धोखा नहीं दिया। कोई और आए ज़िंदगी में मौका नहीं दिया, दोस्त मोहब्बत सच्ची करी कभी धोखा नहीं दिया। मुझे एक दफ़ा जहन्नम नज़र आई थी, मुझे एक दफ़ा जहन्नम नज़र आई थी, जब मुझे उसके रिश्ते की खबर आई थी। बस एक पल में सारी तबाही हो गई, मैं देखता रह गया और उसकी सगाई हो गई। बस एक पल में सारी तबाही हो गई, मैं देखता रह गया और उसकी सगाई हो गई। उसकी तरफ अब कोई और नज़र कर चुका था, बस एक चांदी का छल्ला हमें अलग कर चुका था। उसकी तरफ कोई अब और नज़र कर चुका था, बस एक चांदी का छल्ला हमें अलग कर चुका था। वो तब भी मुझको समझाया करती थी, जुबैर मुझसे शादी कर लो इस बात के लिए मनाया करती थी। जुबैर मुझसे शादी कर लो इस बात के लिए मनाया करती थी। और यहीं जो मिली मोहब्बत में मात अलग थी, कैसे समझाऊं जाना हमारी ज़ात अलग थी। हर वक्त की नमाज़ें अदा करती थी, मैं उसका हो जाऊं ये रब से दुआ करती थी। उसके वो कंगन यानी चांद रखे हैं, बस मुझे पाने की खातिर उसने रमज़ान रखे हैं। मुझे पाने की खातिर उसने रमज़ान रखे हैं। मैं कहता भूल जाओ, वो कहती समझाया मत करो, अल्लाह के वास्ते कहकर रुलाया मत करो। और भूलना मत कि उसकी सगाई हो चुकी है, यानी कि मेरी जान पराई हो चुकी है। और भूलना मत कि उसकी सगाई हो चुकी है, यानी कि मेरी जान पराई हो चुकी है। फिर भी मुझको मिलने बुलाया करती थी, मुझसे शादी कर लो इस बात के लिए मनाया करती थी। और दो लफ्ज़ पढ़े जो मोहब्बत में किताब अलग थी, कैसे समझाऊं जाना हमारी ज़ात अलग थी। रो रो कर वो मुझे अपना करता रहा और मैं बेशर्म उसको मना करता रहा। अब कोई शख्स मेरे शहर आने वाला था, जब उसकी बारात आने वाली थी।
अब कोई शख्स मेरे शहर आने वाला था, यानी कि हमारे बीच कोई गैर आने वाला था। इधर घर में हर मिन्नत खारिज हो चुकी थी, उधर उसके निकाह की तारीख हो चुकी थी। एक दिन मुझे मौत की जल्दी लग रही थी, जिस दिन उस मासूम को हल्दी लग रही थी। हमारे दरमियाँ फासले अजीब आ चुके थे, यानी मेरी मौत के दिन करीब आ चुके थे। अब तो देखो बस मरने का दिन आ चुका था, देखो उसके मेहंदी लगने का दिन आ चुका था। उस हथेली में मोहब्बत का अंजाम लिखा था, उस मेहंदी में भी छुपा के उसने मेरा नाम लिखा था। उस हथेली में मोहब्बत का अंजाम लिखा था, लगने तो दो। उस हथेली में मोहब्बत का अंजाम लिखा था, उस मेहंदी में छुपा के उसने मेरा नाम लिखा था। और उसकी कही हुई कोई बात नहीं भूला, जाना मैं आज भी तेरे मेहंदी वाले हाथ नहीं भूला। अब सब कुछ तबाह होने का दिन आ चुका था, यानी उसके निकाह होने का दिन आ चुका था। मेरे पैरों को पकड़ गिड़गिड़ाया करती थी, मुझसे शादी कर लो, इस बात के लिए मनाया करती थी। और बड़ी मशक्क़त के बाद एक गहना पहना था, बाप की इज्जत की खातिर उसने लहंगा पहना था। बड़ी ही मासूम उसकी सूरत लग रही थी, बनकर वो दुल्हन खूबसूरत लग रही थी। मोहब्बत के फ़र्ज़ और उसूल कहते हुए वो कपकपा रही थी, किसी और को कबूल कहते हुए। अब तो जाने की भी तैयारी लग चुकी थी, दरवाजे पे अब उसकी गाड़ी लग चुकी थी। उस महफिल में मेरा वो हश्र नहीं देखा तुमने, जाना आखिर क्यों मुड़कर नहीं देखा तुमने। अब वो मेरे हर फ़र्ज से रिहा हो चुकी थी, यानी अपने घर से विदा हो चुकी थी। अपनी मौत के लिए उस दिन कोई खंजर देखा था, दोस्त पत्थर का दिल लेकर वो मंजर देखा था। अपनी मौत के लिए उस दिन कोई खंजर देखा था, दोस्त पत्थर का दिल लेकर वो मंजर देखा था। अब तो मानो मेरे चेहरे से नूर जा चुका था, कोई मेरा अपना मुझसे दूर जा चुका था। और ना जाने कैसे इस बात के लिए राज़ी हुई होगी जब किसी गैर के साथ उसकी शादी हुई होगी। और तुम्हारे बातों के सिवा कानों में कोई शोर नहीं आया, जाना तुम्हारे पास ज़िंदगी में कोई और नहीं आया। जाना तुम्हारे पास ज़िंदगी में कोई और नहीं आया। और हमारे मिलन पे हुई वो बरसात अलग थी, कैसे समझाऊं जाना हमारी ज़ात अलग थी। और वो अजनबी लेकर उसका नाम खुश था, छीन कर मुझसे मेरा चांद खुश था। इस हंसते हुए चेहरे को रुला चुकी थी वो, शायद अब तक मुझको भुला चुकी थी वो। जैसे मेरे अंदर गमी का माहौल था, वैसे अब उसके घर में खुशी का माहौल था। मैं अब भी सब्र से काम लेता रहा, हर नमाज़ों में उसका नाम लेता रहा। इस अजनबी दुनिया में कोई अपना नज़र नहीं आता, वो जा चुकी है ज़ुबैर, तुझे सब्र क्यों नहीं आता। वो जा चुकी है ज़ुबैर, तुझे सब्र क्यों नहीं आता। उसकी यादें इस दिल से मिटाऊं कैसे, दोस्त तुम ही बताओ मैं उसको भुलाऊं कैसे। अब उसके घर में ज़ुबैर भाई, अब उसके घर में खुदा का एहसान आने वाला था, घर में कोई छोटा मेहमान आने वाला था। उसके घर में खुदा का एहसान आने वाला था, घर में कोई छोटा मेहमान आने वाला था। उसने इबादत से दोनों जहां को समेटा हुआ था, खुदा के करम से उसको बेटा हुआ था। और खुदा का करम कि उसने मुझ पर एहसान किया था, अपने बेटों को भी उसने मेरा नाम दिया था। खुदा का करम कि उसने मुझ पर एहसान किया था, अपने बेटों को भी उसने मेरा नाम दिया था। खुदा का करम कि फिर मुलाकात भी हुई, पहले की तरह आंखों से बरसात भी हुई। वो देखकर मेरा ये हाल बहुत रोई, देकर मुझे अपना रुमाल बहुत रोई। वो देखकर मेरा ये हाल बहुत रोई, देकर मुझे अपना रुमाल बहुत रोई। और उससे मिलकर अपना हर गम पी चुका था, उसके सामने अब जहर पी चुका था। अब इस फरेबी दुनिया से मुंह मोड़ चुका था मैं, उसके सामने दुनिया छोड़ चुका था मैं। अब सब मुझको चारपाई में लिटा कर देख रहे थे, बार बार मेरा कफन हटा कर देख रहे थे। मुझको बड़े प्यार से सहलाया जा रहा था, बच्चे की तरह मुझको नहलाया जा रहा था। मेरे लिए सफ़ेद जोड़ा आ चुका था, दूल्हे की तरह मुझको सजाया जा रहा था। लड़कर वो सारे ज़माने से पहुंची थी, बड़ी दिक्कत से मेरे जनाजे में पहुंची थी। हर दिल से बस दुहाई निकल रही थी जब घर से मेरे चारपाई निकल रही थी। और जो भी था ये अंदाज़ ही तो था, कुछ नहीं दोस्त एक ख्याल ही तो था। और उसकी वफ़ा उसकी बातों का कायल बन चुका हूँ, शायद यही वजह है जो मैं शायर बन चुका हूँ। उसकी वफ़ा उसकी बातों का कायल बन चुका हूँ, शायद यही वजह है जो मैं शायर बन चुका हूँ। इश्क की जवानी ख़त्म हो चुकी है, मेरी मोहब्बत की कहानी ख़त्म हो चुकी है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।